दोस्तों, चौंकाने वाली खबर सामने आई है। कांचीपुरम की इसरेसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक रागनाथ मध्य प्रदेश की एसआईटी ने चेन्नई से गिरफ्तार किया है। कारण यह है कि उनकी कंपनी ने ऐसा कफ सिरप बनाया जो दूषित था, यानी इसमें जहरीले केमिकल्स मिले हुए थे। बताया जा रहा है कि इसी सिरप की वजह से मध्य प्रदेश और राजस्थान में कई बच्चों की मौत हो गई। अब जांच चल रही है कि गलती फैक्ट्री में हुई है या जानबूझकर गड़बड़ी की गई है। सोचो जरा, बच्चों की जान के साथ ऐसा खिलवाड़। दवा तो भरोसे की चीज होती है, और अगर वहीं से जहर निकले तो भरोसा किसे करे। अब देखना यह है कि सरकार इस केस में कितनी सख्ती दिखाती है।